हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं एलडीसी से रिलेटेड बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी। आप सभी को एलडीसी के टाइपिंग टेस्ट जो कि सेकंड फेज में होने वाला है उसके बारे में काफ़ी जानकारी आपको पता होगी कि टाइपिंग टेस्ट क्या होगा, कैसा होगा, पेपर कैसा आया था पिछली भर्ती का। इन सभी बातों के बारे में भी मैं आपको बताने वाला हूँ। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट होती हैं और उनके बारे में स्टूडेंट्स को नहीं पता होता है और वो बहुत ही प्रॉब्लम फेस करते हैं। तो उन सभी चीज़ों के बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ। जैसे देखिए कि अगर टाइपिंग टेस्ट देते समय, टाइपिंग परीक्षा में अगर आपके कंप्यूटर में कोई टेक्निकल फॉल्ट आता है, कीबोर्ड काम नहीं करता है या उसका डिस्प्ले चला जाता है, मॉनिटर का डिस्प्ले चला जाता है, तो उस समय उस सिचुएशन में आप क्या कर सकते हैं जिससे आप अपने मेन एग्जाम को पास करने से जो आपको एक प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है उस प्रॉब्लम को कैसे दूर कर सकते हैं उसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूं। उस समय आप जब सॉफ्टवेयर पर टाइप कर रहे होंगे तो एक स्पेशल बटन दिया होता है। आप देखिए, ये स्पेशल बटन यहाँ पर दिया गया है। यहाँ एक हाथ का निशान है, आई नीड हेल्प, इस पे लिखा हुआ है हेल्प के लिए इसका उपयोग परीक्षा में केवल 3 बार करें। यहाँ पर एक बटन दिया होगा, अगर किसी भी तरीके की कोई टेक्निकल फॉल्ट आती है, कीबोर्ड खराब हो जाता है या स्क्रीन काम नहीं कर रही होती है, तो उस समय आप इस बटन पर क्लिक करेंगे। इस बटन का आप 3 बार ही यूज कर सकते हैं और आपका जो टाइपिंग टेस्ट है वहीं पर पॉज हो जाएगा, रुक जाएगा। उस समय देखिए फ्रेंड्स, इसके बारे में आपको मैं डिटेल में जानकारी देता हूं। यहां पर क्या लिखा हुआ है, परीक्षा के समय किसी तकनीकी समस्या हेतु निम्न दर्शाए गए बटन पर क्लिक करें। 1 मिनट के लिए परीक्षा पॉज हो जाएगी। इसके बीच अभ्यर्थी इन्विजिलेटर से समस्या का निराकरण करवा सकता है। इसे केवल परीक्षा में अभ्यर्थी 3 बार प्रयोग कर सकता है। अगर मान लीजिए टाइपिंग टेस्ट देते समय आपको कोई हड़बड़ाहट होती है या आप किसी चीज की वजह से डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं और आप चाहते हैं कि 1 मिनट के लिए आप पॉज लेना चाहते हैं, रुकना चाहते हैं, तो आप इस बटन को दबाकर आप बीच में पॉज भी ले सकते हैं, रुक भी सकते हैं। मान लीजिए आप हड़बड़ा जाते हैं तो कई बार ऐसा जरूरी हो जाता है कि हम चाहते हैं कि 2 मिनट के लिए हम एक बार रुक कर फिर टाइपिंग स्टार्ट करें, तो आप इस बटन पर क्लिक कीजिए जिससे आप पॉज हो जाएगा आपका वीडियो और उसके बाद में आप इजीली टाइपिंग को दोबारा स्टार्ट कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, अभी जो मैंने आपको जानकारी बताई है, अगर आप इसकी पीडीएफ फाइल लेना चाहते हैं तो आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कीजिए। आपको मैं आपको नंबर दिखा रहा हूं, आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कीजिए, प्लीज सेंड एलडीसी पीडीएफ। तो मैं इससे रिलेटेड जितने भी प्रीवियस जो भी पेपर थे एलडीसी के, वो सभी पेपर और ये जो कंप्लीट गाइडलाइन है टाइपिंग टेस्ट के दौरान जो भी गाइडलाइन होती है जो जाननी बहुत जरूरी है, उस गाइडलाइन की एक मैं पीडीएफ फाइल आप तक पहुंचा दूंगा। आप इस पर मैसेज कीजिए, प्लीज सेंड पीडीएफ। तो देखिए इसके अंदर मैं आपको क्या क्या देने वाला हूं। इसके अंदर जैसे ही आप मुझे प्लीज सेंड पीडीएफ लिखकर मैसेज करेंगे तो मैं आपको इसके अंदर कई सारी पीडीएफ फाइलें देने वाला हूं। देखिए मैं आपको दिखा देता हूं, ये 8 सेक्शन में आपका टाइपिंग टेस्ट हुआ था। 8 सेक्शन के जितने भी पेपर हैं, 1, 2, 3, ये जितने भी पेपर हैं, ये सभी पेपर मैं आपको दे दूंगा पीडीएफ फाइलें, और सॉफ्टवेयर की गाइडलाइंस और टाइपिंग की जो गाइडलाइंस 2 पीडीएफ फाइलें हैं मैं ये आपको भेज दूंगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। आप बहुत तैयारी करते हैं, बहुत मेहनत करके इतनी परीक्षा की तैयारी करते हैं, लेकिन इंपॉर्टेंट गाइडलाइंस को नहीं पढ़ते हैं, जिस वजह से कई कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशंस का आपको सामना करना पड़ जाता है। तो ध्यान रखिए फ्रेंड्स, ये चीजें आपको जरूर ध्यान रखनी है। तो आइए चलिए जानते हैं टाइपिंग से रिलेटेड और कुछ इंपॉर्टेंट जरूरी बातें। टोटल मार्क्स आपको पता है 100 मार्क्स का होगा, जिसमें टाइपिंग मार्क्स होगा, टाइपिंग टेस्ट होगा 50 मार्क्स का और एफिशिएंसी टेस्ट भी होगा 50 मार्क्स का। दोनों टेस्ट 25-25 मार्क्स में डिवाइड किए गए हैं। टाइपिंग टेस्ट इंग्लिश और हिंदी दोनों में होगा, 25-25 मार्क्स के होंगे। इसी प्रकार एफिशिएंसी टेस्ट भी इंग्लिश और हिंदी दोनों में होगा। और ये जो मैं बेसिक जानकारी आपको बता रहा हूँ, इंग्लिश टाइपिंग जो होगी आपकी 25 मार्क्स की होगी, जिसके अंदर आपके टोटल 500 वर्ड्स आएंगे और 10 मिनट का आपके पास टाइम होगा। यानी 10 मिनट में 500 वर्ड आपको टाइप करने होंगे, जो तभी पॉसिबल है जब आप 1 मिनट में 50 वर्ड पर मिनट की स्पीड से टाइप करेंगे। और इस स्पीड से टाइप करने पर ही आपके फुल मार्क्स आएंगे, 25 मार्क्स आएंगे। मिनिमम मार्क्स जो है वो 9 है, 9 मार्क्स जो है आपकी 18 वर्ड पर मिनट पे आएंगे। और इंग्लिश टाइपिंग का जो फॉन्ट होगा वो कैलबरी फॉन्ट होगा। उसके बाद में देखिए फ्रेंड्स, हिंदी टाइपिंग में भी सेम 25 मार्क्स की है और 40 वर्ड पर मिनट, टोटल 400 वर्ड आएंगे, 40 वर्ड पर मिनट इसमें आपको स्पीड चाहिए होगी पूरे वर्ड टाइप करने के लिए। 9 मार्क्स मिनिमम आपको चाहिए, जो आपको मिलेंगे 14.40 वर्ड पर मिनट पर। और जो आपका फॉन्ट आएगा देवलिस 010 फॉन्ट आएगा। काफी स्टूडेंट्स इसमें भी कंफ्यूज हैं कि कौन सा फॉन्ट आएगा। ये सारी जानकारी मैं आपको पिछली भर्ती के अकॉर्डिंग दे रहा हूँ। देवलिस 010 फॉन्ट आया था। आप मेरी जो पीडीएफ फाइल मैं आपको भेजूंगा
दूंगा गाइडलाइंस वाली, उसमें भी आप इसे देख सकते हैं। इसका पूरा कीबोर्ड का लेआउट आपको मिल जाएगा उस गाइडलाइन में। देखते हैं क्या पेपर आया था। ये देखिए, ये हिंदी का टाइपिंग टेस्ट था। पहले सेक्शन में 400 वर्ड्स थे इसके टोटल, इसके अंदर 29 लाइन्स थी। उसके बाद में इंग्लिश का टाइपिंग टेस्ट 500 वर्ड थे और इसके अंदर टोटल थी आपकी 36 लाइन्स थी। उसके बाद में ये एफिशिएंसी टेस्ट हिंदी का स्टार्ट हो गया है। यहाँ पर ये कुछ एंट्रियाँ हैं, इन्हें सेम एक तरीके से आप डाटा एंट्री भी कह सकते हैं। सारे आंकड़े आपको यहाँ पर थर्ड और फोर्थ कॉलम में, जिसका नाम पीवी और पीडब्ल्यू कॉलम है, इसमें आपको लिखने हैं। उसके बाद में यहाँ पर आपको 2 फॉर्मूला प्रोवाइड करवाने थे, सम का फॉर्मूला और मिनिमम का फॉर्मूला। यहाँ पर येलो और ग्रीन सेल में आपको फॉर्मूले प्रोवाइड करवाने हैं। उसके बाद में देखिए इंग्लिश का जो एफिशिएंसी टेस्ट है, ये आंकड़े आपको यहाँ पर एंटर करने हैं। उसके बाद में देखिए यहाँ पर ये आपको यहाँ पर भी सेम 2 मैक्सिमम और एवरेज का आपको फॉर्मूला यहाँ पर येलो और ग्रीन सेल में आपको प्रोवाइड करवाने थे। तो इस तरीके से आपका ये पेपर था। इसी प्रकार टोटल आपके 8 सेक्शन हैं और 8 सेक्शन में क्या क्या आए थे, ये सभी फाइलें PDF फाइलें आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कर दीजिए, मैं सभी फाइलें आपको भेज दूंगा। उसके बाद में चलिए ये गाइडलाइंस को हम हल्का सा रीड करते हैं, जिसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को हम अच्छे से देख लेते हैं। सबसे पहले देखिए, इसके अंदर बताया गया है कि किस तरीके से टेस्ट हुआ है, कितने सेक्शंस में हुआ है। 4 सेक्शंस हैं, ये 10-10 मिनट के हैं, 25-25 मार्क्स के, टोटल 100 मार्क्स की, और सभी में 9 नंबर लाना जरूरी है। सभी को अलग अलग पास करना बहुत ज़रूरी है। किसी भी एक सेक्शन में फेल होने पर फेल ही माना जाएगा। और इसमें आपके इंग्लिश में हिंदी में 400 और इंग्लिश में 500 वर्ड आए थे। तो ये इसके मार्क्स का डिस्ट्रीब्यूशन किस तरीके से किया गया है यहाँ पर ये बताया गया है, तो आप इन्हें ज़रूर अच्छे से पढ़ लीजिए। और इसमें ये भी बताया गया है कि किस सिचुएशन में आपको नंबर नहीं दिए जाएंगे। तो देखिए, जैसे यहाँ पर बताया गया है कि जब हमने हिंदी में कुछ टाइप करते हैं, जैसे स्कूल में जब आप ऊ की मात्रा टाइप करेंगे, तो जब आप एक बार टाइप करिए या 3, 4, 5 बार टाइप करें तो यहाँ पर आपको पता नहीं चलेगा, पर एक्चुअल में कंप्यूटर में वो चीज़ इस तरीके से फीड हो रही है। यहाँ पर ऊ की मात्रा देखिए 1, 2, 3, 4, 5, 6 बार लग चुकी है, लेकिन यहाँ पर सिर्फ दिख एक बार ही रही है। तो ये चीज़ गलत मानी जाएगी। दिखना इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट ये कि आपने उस वर्ड को कितनी बार टाइप किया है। तो यहाँ पर इसे एक बार W का मतलब ऊ की मात्रा आपको पता है W पर आती है, ठीक है। तो ये इसे सही माना जाएगा। इन चीज़ों को आप जरूर अच्छे से पढ़ लीजिए। उसके बाद में ये कीबोर्ड का लेआउट है, इसमें क्लियरली बताया गया है कि पिछली भर्ती में जो देवलिस 10 फॉन्ट आया था यहाँ पर दिया गया है। उसके बाद में किस तरीके से वहाँ पर आपको पूरी इंस्ट्रक्शंस हैं फॉलो करनी है, सब इसमें बताई गई हैं। इन्हें ज़रूर अच्छे से पढ़ लीजिएगा। मैं आपको पूरी फाइल भेज दूंगा। सॉफ्टवेयर जब आपका स्टार्ट होगा तो क्या क्या आपको उसमें एंटर करना है, रोल नंबर डालना है कैसे है, उसमें कहाँ पर टाइपिंग टेस्ट होगा, किस लाइन में आपका मैटर होगा और कहाँ आपको टाइप करना होगा, अभ्यर्थी की डिटेल कहाँ होगी, सब इस सॉफ्टवेयर में बताई गई है। जब अगला सेक्शन स्टार्ट होगा तो 36 सेकंड्स का गैप होगा बीच में। यहाँ पर बताया गया है कि जब एक सेक्शन से दूसरे सेक्शन पे आप जाएंगे, जैसे आप हिंदी की टाइपिंग करेंगे और जैसे ही वो खत्म होगी और आप इंग्लिश की टाइपिंग स्टार्ट करेंगे तो बीच में 36 सेकंड का पोज आपको मिलेगा। उसके बाद में अब देखिए कि टाइपिंग टेस्ट देते समय किस तरीके का माहौल होगा, वहाँ कैसा माहौल होगा, उसकी एक हल्की सी झलक मैं आपको इस वीडियो में दिखा रहा हूँ। तो बने रहिए इस वीडियो में। थैंक यू सो मच। एक अकॉर्डिंग टू एग्जाम का माहौल में पेपर देते स्टूडेंट्स Thank you. Keep watching me.